अगर आपकी पत्नी ने अचानक 8 बच्चों को जन्म दिया है और आपके पास घर में केवल 1 कमरा है तो आप बिस्तर मत खरीदें। इससे आपका घर एक सार्डिन कैन की तरह हो जाएगा और बच्चों के पास सोने के अलावा किसी और चीज के लिए जगह नहीं बचेगी। इसके बजाय एक होशियार उपाय आजमाएं। गैल्वेनाइज्ड स्टील का उपयोग करके बेड फ्रेम बनाएं और उन्हें लकड़ी की वेनियर से लपेटें। हर बेड पर एक आरामदायक गद्दा रखें। हर बेड के सिरहाने पर एक वार्डरोब लगाएं, ऊपर पर्दे लगाएं और नीचे बिस्तर की चादरें रखें। बेड्स के बीच और चारों ओर पार्टीशन लगाएं ताकि स्पेस डिवाइड हो जाए। इसके लिए पिनट्स लगाएं। सुरक्षा के लिए गार्ड रेल और थोड़ी प्राइवेसी के लिए पर्दे भी जोड़ें। सीढ़ियों के रूप में दोनों और ड्रॉर्स लगाएं जो अंडरवियर और गंदे मोजे स्टोर करने के काम आएंगे। सीढ़ियां ऊपर बालकनी से जुड़ेंगी जहां आप उनके खिलौने रख सकते हैं। सीढ़ियों के नीचे खुली शेल्फ लगाएं जहां सोने से पहले की कहानियों की किताबें रखी जा सकें। बेड्स के नीचे 4 रोलिंग ड्रॉर्स लगाएं जिससे एक्स्ट्रा स्टोरेज हो सके। छत को प्लास्टर बोर्ड से सीला करें ताकि वो साफ सुथरी लगे। दीवारों के खिलाफ फ्लोर टू सीलिंग वार्डरोब से बनाएं। ऊपर की तरफ कम्बल और नीचे लड़कों के कपड़े लटकाएं। बीच में एक फ्लोटिंग डेस्क लगाएं जिसके ऊपर बुक शेल्फ हो। यह लड़कों का स्टडी एरिया होगा। इसी से रखो दूसरी तरफ रखियो। स्पेस को डिवाइड करने के लिए जिप्सम बोर्ड की दीवार और एक कांच का दरवाजा लगाएं। लीजिए, अब आपके पास ऐड बच्चों के लिए एक कार्यात्मक कमरा है बिना अपनी सारी जगह को बांध।